अबे भोसरी के कुत्तों वफादार होती है। तेरे जैसा जो तुझे बड़ा किया उसको ही उल्टा गाली नहीं देता। अगर तेरा रोस्ट नहीं बनता तो लोग जोगिंदर को कभी पहचानता ही नहीं। साले जो तुझे बड़ा किया उसको मतलब अपने बाप को तू गाली देता है। साले भोसरा चौथ। अबे गधे के जहाँ ठुकना तो तेरे ऊपर चाहिए। एक 3 साल के बीमार बच्चे को विक्टिम बना के लोगों से करोड़ों लूटा था तू, और अपने बाप से। अबे लौड़ा, तू एक बार तेरे मोहल्ले के मेडिकल शॉप पे पूछ के देख ले कि 25-26 साल पहले चाइनीज कंडोम तो नहीं बेचता था ना। साले अगर मेरा शक सही निकला तो ज्यादा हैरान नहीं होऊंगा मैं। 2022 साल किसी की गंदा हो या ना हो, तेरा तो पक्का गंदा होगा। क्योंकि जो रंडी रोना रोक के तूने 2-4 सपोर्टर गेन किया है, उनके आंखों में कितने दिन धूल फेंकेगा तू। एक्सपोज तो एक दिन होगा ही।